वेलकम टू माय चैनल। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी इग्नू का जो एग्जाम हुआ था 31 अगस्त को, जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट की इसकी टाइपिंग डेट आ चुकी है। टाइपिंग टेस्ट कब होगा? बहुत ही कम समय आप लोगों को मिला है। इसके लिए हमें क्या करना होगा, गूगल की इग्नू जूनियर असिस्टेंट, यहाँ पे जब आप टाइप करेंगे, टाइप करने के बाद आपको फर्स्ट होम पेज ओपन हो जाएगा। होम पेज ओपन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि शेड्यूल ऑफ द टाइपिंग स्किल टेस्ट का शेड्यूल आ चुका है कि आपकी टाइपिंग डेट कब से है। बहुत ही कम समय आपको दिया गया है। जैसे मैंने पीडीएफ डाउनलोड कर ली है, तो आप यहाँ पे चेकआउट कर पा रहे हैं कि यहाँ पे जो आपकी डेट बहुत ही कम ही समय है। आपका जूनियर असिस्टेंट की जो टाइपिंग टेस्ट डेट है 18-19 सितंबर को रखी गई है। तो आपके पास अगर हम चेक करें तो अप्रोक्सीमेट 15 दिन से भी कम समय आपको मिला है। 13 दिन तक आपको मिल पाए हैं। 6 तारीख को आज ही डेट ये पब्लिश हुई है। आज ही डेट, आज की ये नोटिस है, पब्लिश हो चुकी है। और आपका 18 को एग्जाम है। लगभग 12 या 11 ही दिन आपको मिल पाए हैं। 11 से 12 दिन के बीच में आपको बहुत अच्छी प्रैक्टिस करनी है। इसके लिए आपके पास में पहले से ही आपकी स्पीड अच्छी होनी चाहिए। और अब आप अपना 10 दिन केवल टाइपिंग पर ही फोकस कर सकते हैं और ज़्यादा लर्निंग पे ना फोकस करें, जिससे आप अपने टाइपिंग में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो के लिए हमारे चैनल पर जुड़े रहें। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.